मछली पालन में एक दुश्मन ऐसा है जो दिखता नहीं लेकिन सबसे खतरनाक होता है, वह है अमोनिया। अगर इसे समय पर कंट्रोल नहीं किया तो यह धीरे धीरे पूरे तालाब की मछलियों को नुकसान पहुंचा सकता है। अब सवाल है, यह आता कहां से है? तालाब में मछलियों का वेस्ट और बचा हुआ फीड नीचे जमा होकर सड़ता है, जिससे जहरीला अमोनिया बनता है। पानी का पीएच और तापमान जितना ज्यादा होगा, ये उतना ही टॉक्सिक हो जाता है। अमोनिया सीधा मछलियों के गिल्स यानी गलफड़ों को नुकसान पहुंचाता है, जिससे उनकी सांस लेने की क्षमता कम हो जाती है और शरीर को ऑक्सीजन सही से नहीं मिल पाती। शुरुआत में मछलियां सुस्त हो जाती हैं, खाना कम खाती हैं और कई बार पानी की सतह पर आकर मुंह खोलने लगती है। यह अमोनिया या ऑक्सीजन की समस्या का संकेत हो सकता है। अगर समय पर ध्यान नहीं दिया गया तो मछलियां धीरे धीरे मर भी सकती हैं। ऐसी स्थिति में तुरंत वाटर एक्सचेंज करें, फीडिंग कंट्रोल करें और प्रोबायोटिक्स का इस्तेमाल करें ताकि पानी की क्वालिटी सुधरे। अब बताइए, क्या आपने कभी अपने तालाब का अमोनिया लेवल चेक किया है? आप कौन सी टेस्टिंग किट इस्तेमाल करते हैं? कमेंट में जरूर बताएं और ऐसी ही जरूरी जानकारी के लिए फॉलो करें fishery.news हिंदी। स्वास्थ्य के लिए, किसान के लिए सी फूड चुनिए। हमारी इंडियन सी फूड कंजम्पशन रिवॉल्यूशन का हिस्सा बनिए। ISCR।